नमस्कार दोस्तों, देखिए मैंने एक पैलेट फर्निश तैयार की है जो कि जा रही है मेरी कोटा। ये संडे को डिस्पैच होगी। आइए मैं दिखा देता हूँ मैंने किस तरह की डिज़ाइनिंग की है और कौन सी इसमें कुर्सी बल लगाया है और ब्लोअर कितने एचपी का है। देखिए ये मैंने कुर्सी बल फर्निश बनाई है पैलेट की 300 केजी, और ये 200 केजी, 250 केजी, 300 केजी अफोर्ड करेगा। और बहुत ही अच्छे से बनाई गई है। अब दिखा देता हूँ, इसका पारा रिंग भी हम भेज रहे हैं, ब्लोअर भी है 3 फेस 3 HP 2800 RPM के अंदर। और जो हमने सबसे पहले टेक्रोड की दी है, देख लीजिए फॉस्को की दी है कुर्सी पर। बहुत अच्छा रिजल्ट है पैलेट के लिए इसका। अगर किसी भाई को रिक्वायरमेंट हो फर्निश वगैरह की तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।